देखो भाई, तो लास्ट तक देखना वीडियो को। देखो कैसे ट्रक लटक गया है, कैसे बोगलन उतरती है नीचे। देखो ऐसे बोगलन उतरती है नीचे। बहुत ही रिस्क है इसमें नीचे उतरने में। ये बहुत खतरनाक है भाई, बहुत ही डेंजरस है। हवा में लटका रहेगा, कब उतरेगा नीचे ये यार भाई। बहुत अच्छे भाई, बहुत अच्छे, आराम से।